हल्दी दूध की जो रियल ट्रेडिशनल रेसिपी है वो कई घरों से निकल चुकी है। जो हल्दी है वो मेन इंग्रेडिएंट है हमारे दूध का और अपनी इम्यूनिटी को वो बूस्ट करता है। इन काली मिरी का पाउडर, काली मिर्च, फिर उस काली मिर्च, फिर उसमें हम थोड़ा सा सिनेमन पाउडर, दालचीनी का पाउडर, और मैं सूंठ भी बोलती हूँ। 3 चीज पड़नी चाहिए थोड़ी थोड़ी मात्रा में, ज्यादा नहीं। बिना ब्लैक पेपर पाउडर वो करक्यूमिन एब्जॉर्ब होगा ही नहीं। और सिनेमन और सूंठ पाउडर आपके डाइजेशन के लिए। घी जो बहुत लोग भूल चुके हैं, घी तो होना ही चाहिए।